वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा चैनल और मैं हकीम यूसुफ लांग आपको आज जरियान एहतलाम का इलाज बताने जा रहा हूँ, और वो भी एक आसान और घरेलू नुस्खा। जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी करें और साथ ही बेल की घंटी को भी दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो जो है वो आप तक पहुंच सके। ये मैं आज आपको बकरियां दिखला रहा हूं और ये बेर खा रही हैं। तो ये बेर जो है, इसके ऊपर फल लगता है, तो वो फल जो है जरियान एहतलाम और जरासीम पैदा करने के लिए और मनी को गाढ़ा करने के लिए बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट होता है। और ये अल्लाह ताला के अर्श के ऊपर जो दरख्त है वो बेर का है, सिदरतुल मुंतहा, सिदरा बेर को कहते हैं। तो ये इसके इस वजह से मैं आज फ़ायदे बता रहा हूँ कि अल्लाह के अर्श के साथ ही जिस चीज़ का दरख्त है वो बेर का है। और देखें, ये बकरियां घास के तौर पे खा रही हैं, और ऐसी बकरी का दूध पीना, एक तो आपका मैदा ठीक रहेगा, आपको खांसी नहीं होगी, जोड़ों का दर्द नहीं होगा, और दूसरा ये जो बकरी बेर खा रही है, इससे आपको जरियान की बीमारी ख़त्म हो जाएगी, एहतलाम और ताकत भी आपकी अच्छी हो जाएगी। और हर तरह के जोड़ों का दर्द, ऐसी बकरी जो बेर के पत्ते खा रही हो, बेर खा रही हो, से बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। क्योंकि ये कोई मैं आज आपको दवा नहीं बता रहा, ये वो मुफ्त में होता है, देहात में भी होता है ये। तो भाई, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद है तो इसको आप आगे शेयर कीजिएगा। वस्सलाम।